आजकल पेशेंट स्नोरिंग की समस्या बहुत ज़्यादा कॉमन हो गई है। कराटे या स्नोरिंग खतरनाक नहीं होते, लेकिन कुछ पेशेंट में ये स्लीप एपनिया को डिनोट करते हैं। मतलब आपको सोते हुए सांस लेने में रुकावट होती है। तो अगर सांस लेने में रुकावट ज़्यादा आती है तो ब्लड में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है और उसकी वजह से आपको हाई ब्लड प्रेशर रह सकता है। हार्ट और ब्रेन स्ट्रोक का खतरा बढ़ जाता है। इसके लक्षण यह हैं कि आपको अगर दिन में बैठे बैठे नींद आने लगती है, गाड़ी चलाते हुए झपकी आने लगती है, आपका ब्लड प्रेशर लगातार बढ़ा रहता है और सोते हुए अगर आपका सांस रुकता है तो आप घबराहट के साथ उठ जाते हैं। इस समस्या के लिए फौरन आप किसी विशेषज्ञ को दिखा के उससे सलाह लें।